हिफाजती इक़दाम कर रहे हैं वहाँ के लिए। अल्लाह ताला ये खैर ना लो साढ़े बेली दोस्त यार असी अज आए सा लाहौर। हेलो हाय अस्सलाम वालेकुम बेली दोस्तों सजो की हाल है, ठीक ठाक हो? असी आए लाहौर ते लाहौर में आ गई बारिश। असी घूमन फिरन आए था लेकिन थोड़ा प्लान खराब हो गया। इतने बारिश हो गई है तो वीडियो स्टार्ट कर लगे। उस पहले साढ़े चैनल सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। लाहौर का प्यारा बहुत ज़्यादा सुहाना मौसम है, तुम साढ़े नाल आओ। इतने लाहौर की सैर कराने तो लाहौर में माशाल्लाह बहुत ज़्यादा पानी खड़ा है। उधर लाली कैमरा पानी चेक कराओ। नाज़रीन ये देखें आप लाहौर में कितनी बारिश हुई। ये है बहुत ज़्यादा पानी खड़ा है तो मेट्रो भी विखाओ इन्हों तो साढ़े नाल आओ, तुम चक्का कराइए, लाहौर की सैर कराइए, घुमाइए तो कराइए। सीन इन्हें लग रहा है जिस इस्लामाबाद मरी फिर रहे हैं। ये देखिए जी रेस्क्यू वाले भी अपनी हिफाजती इक़दाम कर रहे हैं वहाँ के लिए। अल्लाह ताला सबको अपनी हिफाजत में रखे। बारिश बहुत ज़्यादा है, आप देख ही सकते हैं इतनी ज़्यादा पानी खड़ा है, कितना ज़्यादा लोग वहाँ कैसे देखिए जी हम पहुँचे हैं फिरोजपुर रोड, कसूर के रोड पे कान्हा के पास। कान्हा में देखें कितना ज़्यादा पानी खड़ा है। तो कोई नहीं इसका इंतजाम नहीं है, काफ़ी देर से मतलब इस तरह का ये रोड है, अभी तक इस पर कोई काम नहीं हुआ। ये खैर ना लो साढ़े बेली दोस्त यार असी अज आए सा लाहौर। रात का साढ़ा घूमन फिरन का सी लेकिन प्लान खराब हो गया, बारिश बहुत ज़्यादा हो गई क्योंकि अमृतसर से वापस जा रहा। मेरा यार मंशा बड़े दिन सरार तो बाद साढ़े नाल आया सी। अज दस बहुत ज़्यादा खज्जल होए हैं। ओए होए की तुहानूं दसी इन्नी जलालत तुहानूं दस नहीं सकदे। चलो पर मौसम ठीक हो गया थोड़ा बहुत। अच्छा नाजरीन, अगर आज की वीडियो आपको हमारी अच्छी लगी है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़, फिर मिलते हैं।